Hello everyone, this is me Ali Mirza. Welcome back to our channel Laptop Repair Now. आज हम करने वाले हैं Dell Inspiron जिसका मॉडल नंबर है 3521 सीरीज। इसमें आज हम रैम इंस्टॉल करने वाले हैं और SSD इंस्टॉल करने वाले हैं। ये लैपटॉप मेरे फ्रेंड का है, ऑलमोस्ट 2014 और 2013 सीरीज़ का है। ये बहुत पुराना लैपटॉप है और जैसे आप इसको देख सकते हैं, मैं आपको कॉन्फ़िगरेशन भी इसकी बताऊंगा आपको। ये Core i5 थर्ड जनरेशन का है, 13 और 14 मॉडल है। आप यहाँ पे देख सकते हैं Core i3 थर्ड जनरेशन, और इसमें रैम 4 GB है और इसमें हार्ड ड्राइव गेमिंग पीसी के वैसा आज हम बनाने वाले हैं, परफॉर्मेंस में फास्ट। आप देखिए, चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम इंस्टॉल करेंगे सैमसंग का 8 GB रैम है, ये DDR3 का। हम 8 GB रैम इंस्टॉल करेंगे। क्रूशियल का हार्ड ड्राइव आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हैं। क्रूशियल का 2.5 इसका साइज़ है, 240 GB इसका कैपेसिटी है। चलिए हम इसको ओपन करेंगे, फर्स्ट आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। ये रही इसकी सील, जो हम आज ब्रेक करेंगे, इसको निकलेगा। वाह, ओ ये तो जायदाद के पेपर्स है, ये तो प्रॉपर्टी पेपर्स देख सकते हैं आप। चलिए मजाक से हटके, ये जो इसको क्रूशियल का हार्ड ड्राइव है, जेन्युइन 3 साल का वारंटी है इसके ऊपर। आपको देख सकते हैं ये SATA हार्ड ड्राइव है। जब भी आप परचेस कर रहे हैं तो आपके लैपटॉप में कौन सा पहले प्रीवियस हार्डवेयर है वो आप चेक करके जो है सो ऑनलाइन ऑर्डर करिए या ऑफलाइन ऑर्डर करिए, आप ऐसा कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं इसका ओपन। सबसे पहले हम इसका बैटरी रिमूव करेंगे, लॉक्स ओपन करेंगे। इसके बाद हम बैक साइड से इसका बैटरी पुश करेंगे। इसका बैटरी रिमूव हो चुका है। अभी हम इसका यहाँ पर रैम और यहाँ पर हार्ड ड्राइव रहेगा ये मॉडल में। अभी यहाँ पर 2 स्क्रूज है, हम इसको स्क्रूज ओपन करेंगे फर्स्ट। आपको ज़्यादा बड़ा काम नहीं करना है लैपटॉप में, छोटी सी मेहनत है आपको करने की, आप घर बैठे कर सकते हैं। ये छोटा सा ट्यूज़र रहेगा, आपको मेरे पास है ऑलरेडी, या तो आप नियर बाई शॉप से ले सकते हैं। बेसिकली आप नॉर्मली प्रेस करते हुए इसको ओपन करिए। ये ओपन हो चुका है, बैक कवर है ये। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इसका रैम है, एक स्लॉट में 2 स्लॉट है इसमें, एक स्लॉट में 4 GB रैम है ऑलरेडी। हम इसमें इंस्टॉल करेंगे 8 GB रैम। और ये रहा हार्ड ड्राइव, ये हार्ड ड्राइव हम निकालेंगे, नया वाला इसमें SSD लगाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम इसका ये कनेक्टर है हार्ड ड्राइव निकालने का, इसको बैक साइड पुश करेंगे, फिर इसको अप साइड से ऐसा निकालेंगे। देखिए आप, ये रहा हार्ड ड्राइव, ओल्ड हार्ड ड्राइव है इसका, तोशिबा का हार्ड ड्राइव है। इसमें 320 GB का है। देखिए आप, अभी मैं इसको 320 GB का हार्ड ड्राइव हटा के इसको फास्ट करूँगा SSD डाल के। ये आपको यहाँ पर किसका केसिंग का स्क्रूस रहेगा, ये आपको स्क्रूस निकाल के वो हार्ड ड्राइव पे फिक्स करने का है। चलिए इसके स्क्रूस ओपन करते हैं जल्दी से। ये इसके 2 स्क्रू थे, मैंने इसके 2 स्क्रूस ओपन कर दिया हूँ। अभी हम इसमें इंस्टॉल करेंगे SSD जो कंडीशन से निकाल रहे हैं वही कंडीशन में SSD को आप फिक्स करना है, केसिंग इसका बैक साइड का। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रूस मैंने फिक्स किया है इसका। अभी हम इसको एज इट इज़ सेम पोजीशन पे इसका लगाएंगे। आपको सेम कंडीशन जैसा आप निकाल रहे हैं वैसा ही लगाना है आपको। इसके बाद में आपको नॉर्मली इसको प्रेस करते हुए आपको ये कनेक्टर में लगा देना है। आप देख सकते हैं ये कनेक्टर में लग चुका है। अभी हम इसमें रैम लगाएंगे। अभी हम इसका रैम भी ओपन कर चुके हैं। अभी हम इसको एक बार क्लीन कर लेंगे रैम को भी। इसके यहाँ पर भी अगर डस्ट कुछ रहा तो स्लॉट में क्लीन हो जाएगा। ये हम फिक्स करते हैं रैम। यहाँ पर हमने रैम लगा दिया है। अभी हम इसको लॉक करते हैं। ये लॉक हो चुका है। अभी हम इसको सबसे पहले एक बार चेक कर लेंगे कि इसका डिस्प्ले आ रहा है या रैम पे नहीं आ रहा है। अभी हम इसको ओपन करते हैं। अभी हम इसको चार्जर लगाएंगे, डायरेक्ट चार्जर पे आप चेक कर सकते हैं। अभी ऑन हो चुका है। इसका बायस मेन्यू रहेगा F2 करके।
अभी आप देख सकते हैं, हम बायस में आ चुके हैं। यहाँ पर आप देखिए Core i3 3rd जनरेशन का हमारा प्रोसेसर है। आपको यहाँ पर टोटल मेमोरी दिखेगा 12288, 12 GB रैम भी हो चुका है हमारा। और यहाँ पे आपको फिक्स HDD जो दे रहा है CT, आपको क्रिशियल टेक्नोलॉजी की 240 GB की SSD भी हमारी इंस्टॉल इसमें हो चुकी है। ये सक्सेसफुल हो चुका है। अभी हम ये लैपटॉप पहले फिक्स करेंगे, उसके बाद में जो है सो हम लैपटॉप में सॉफ्टवेयर भी इंस्टॉल करेंगे, वो आपको नेक्स्ट वीडियोस में आएगा। अगर आपको सॉफ्टवेयर कैसा इंस्टॉल करते हैं, कैसा उसको बूटेबल बनाते हैं पेन ड्राइव को, तो आप हमारे प्रीवियस वीडियोस में जाके देख सकते हैं। चलिए अब हम इसका बैक कवर इसमें फिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर 2 लॉक है, तो हम पहले ये 2 लॉक को लगाएंगे इधर। उसके बाद हम बेसिकली इसको फिक्स करेंगे। अभी हम यहाँ पे जस्ट इसके स्क्रूज फिक्स करेंगे। हमारा लैपटॉप रेडी है। अभी हम हमारा बैटरी लगाएंगे इधर। हम बैटरी का विंडोज क्लीन कर दिए हैं। आपको टॉप साइड से रख के प्रेस करना है। ये हमारा लैपटॉप हो चुका है रेडी। ये आप देख सकते हैं, ये मॉडल नंबर है डेल इंस्पिरॉन 3521। इसमें हमने रैम अपग्रेड किया है, SSD इसमें अपग्रेड की है।